हेलो नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों आज मैं आपको दिखा रहा हूँ बुलेट का पार्ट के AR 000112 ये क्या है दोस्तों? चैन पैड किट है। बुलेट की चैन पैड किट। चैन क्या होती है? चैन पैड ही देखिए नीचे लग के चलता है। झूले में जब चैन लगने लग जाती है थोड़ा टाइम बाद आपकी बुलेट की स्विंग आर्म में रबड़ लगी होती है लंबी सी। थंडरबर्ड में बहुत लंबी होती है और आपकी स्टैंडर्ड में थोड़ी सी छोटी होती है। देखिए रबड़ कट चुकी है, पुरानी होगी। चैन के साथ गाइड बन के चलती है। ये देखिए नीचे लगने लग रही है चैन, टक टक बोलती है। और जल्दी से आप समझते हो कि पता नहीं कि अभी मैंने चैन भी टाइट करा ली, सब कुछ करा ली, हल्की हल्की बीच में आवाज़ आती रहती है। कई बार मैकेनिक भी इस पर ध्यान नहीं देता। तो दोस्तों क्या होता है, ये हल्की सी कभी आवाज़ चैन ना झूले में लगती रहती है, क्योंकि झूला के पार्ट थोड़ा सा स्विंग आर्म या झूला कहें तो इसका थोड़ा सा पार्ट ऊपर उठा होता है। खाली यूसी मॉडल में बता रहा हूँ दोस्तों, पुरानी स्टैंडर्ड में कुछ ऐसे नहीं लगा होता। तो दोस्तों क्या होता है, इसमें सबसे 4 mm के एल की बोल्ट से आगे टाइट हुआ होता है। तो दोस्तों 4 mm के एल की बोल्ट को मैं खोल देता हूँ इसको लगाने के लिए। ये 4 mm के एल की बोल्ट बहुत टाइट खुल सकता है दोस्तों, क्योंकि यहाँ मिट्टी मुट्टी लग के जाम हो जाता है। तो फिर हम इसमें स्प्रे मार के फिर इसको कुछ खोलेंगे। मैंने इसमें जोरी किया, कुछ ऐसा स्प्रे मारा है, कुछ टाइम बाद इसको खोला है। तो मैं इसको खोल के दिखाता हूँ क्या रबड़ है इसमें थोड़ी। इसके साथ दोस्तों रबड़ और इसका स्क्रू भी मिल जाएगा नया, क्योंकि ज़्यादातर स्क्रू खोलते हुए ख़राब भी हो सकता है। और ये टेपर्ड में है जो अंदर बैठ जाता है बिल्कुल। देखिए अंदर ग्रूस इसके उसमें बैठ जाता है नट कसते हुए। और एक तरफ इसकी उठी हुई रबड़ है जो इस खांचे में बैठ जाएगी। देखिए नीचे उठे हुआ खांचा, उठी हुई पत्ती है जो इसमें खांचे में इसको बैठ जाएगी। और देखिए गाइड बन के चलेगी। ये दोस्तों टूल बॉक्स के पीछे छुपे होते हैं। देखिए टूल बॉक्स और उसके पीछे जल्दी से ध्यान नहीं जाता इसके ऊपर। तो देखिए दोस्तों इसको कैसे हम इसमें फंसा दिए मैंने। और इसके ऊपर देखिए यहाँ पे रखे इसको, थोड़ा रबड़ को चोट मार के इसमें बिठा देंगे। और आगे से देखिए 4 mm की एल की है जो, उस वाले बोल्ट को भी हम टाइट कर देंगे। देखिए गाइड बन के चल गई। अब ये इसके ऊपर चलती रहेगी और आवाज़ बिल्कुल करना हट जाएगी। तो दोस्तों इसको खोलने के लिए हमें क्या ध्यान देना है कि इसके ये देखिए टूल बॉक्स के 3 नट खोल लेना, ईजीली खुल जाएगा ये। और ये एयर एजुलेटर बॉक्स होता है जो, इसको भी खोल लेना है। इसके बाद आराम से इसको फिट करेंगे।